Hello everyone, my name is Mrinalini Mar and welcome to my YouTube channel, and in this video I will be telling you about one of the famous crafts of the Chamba folk culture, that is the Chamba Rumal. Culture is the body of customary beliefs, social forms and material traits that together constitute a group of people's distinct tradition. And Chamba is a place rich in folk culture. And Chamba Rumal is one of the famous crafts of Chamba culture. The Chamba Rumal is a form of hand embroidery. Embroidery or kasida, or the art of embellishment of a fabric with needle and thread, has been a part of the Indian way of life since the old times. Rumal is a Persian word which means a kerchief, a square piece of cloth worn on the head or around the neck. The decline of the Mughal Empire started after the death of Aurangzeb in 1707, and with that came the decline of art and craft that was patronized by the Mughal courts. And because of this decline, the artisans left the Mughal courts in search of better opportunities. Chamba's Raja Umed Singh, who was a great patron of art and craft, provided some such artists, especially miniature artists, a shelter and patronage. These artists from the Mughal courts and their interaction with the local miniature artists of Basoli and Kangra influenced the miniature Pahari paintings. This influence also affected Chamba Rumals. There is a very close connection between Pahari miniature paintings and Chamba Rumal. The task of drawing the outline was generally entrusted to a miniature artist. And after that, the embroidery was done. Even the borders with meandering flower creepers has been copied from miniatures. Other Rajas following Raja Umed Singh also uplifted the art and craft of Chamba, like Raj Singh, who was the successor of Raja Umed Singh, and others include Raja Gopal Singh, Raja Sham Singh, Raja Bhuri Singh and others. The raw material that was used was a kind of hand-spun thin cloth called malmal, which was locally manufactured. Hand-spun khaddar of fine quality was also used in some cases. Some of the later embroiderers also used the machine-made fabric as the base. The cloth is generally unbleached. Square pieces are more widely used for Chamba Rumal, but oblong ones are also found. There are a few circular ones as well. The dimensions and shape of cloth, however, depended on its purpose. The original use of the Rumal was to serve as a covering piece or artistic sheet on the offerings to deities, presents on weddings and on similar festive occasions. Chamba Rumal was made by the ladies of royal or upper class households. They were also used as showpieces and as mementos. Earlier, even cholis or blouses and scarves or simply rumals had this embroidery on them. This has probably given it the name Chamba Rumal. The Chamba stitch was done on many more kinds of fabric, which also included household accessories. The embroidery was done with a needle and untwisted silk threads in different colors. It was effected by a double satin stitch, carried forward and backward alternately, done simultaneously on the two sides of the cloth, so that the space on both the sides is filled up, making the embroidered field on both faces appear equally effective and similar in content. This is technically known as Dorukha.
The figures and other representations are smooth and glossy and equally graceful on both the sides because of this untwisted thread. The Chamba Rumal is undoubtedly a pride of Chamba and its rich culture, and one of the persons of Chamba that is working to uplift this craft is the Honorable Mrs. Lalita Vakil, a Padma Shri awardee Chamba Rumal artist, whom I interviewed to know about her journey and to know more about Chamba Rumal and its present status. मैं ललिता वकील चंबा रुमाल के लिए जानी जाती हूँ और मुझे इसमें काफ़ी सारे अवार्ड मिले हैं चंबा रुमाल के लिए जो मैंने ये काम किया है चंबा रुमाल का या इसका जो आगे इसको बढ़ाया है इसके लिए मैंने काफ़ी साल वर्क किया है 50 साल पूरे किए हैं इस काम के लिए जी जी ऐसा है कि जब मैं छोटी थी तो मुझे शुरू से ही है ऐसा कि मुझे कुछ ना मतलब दूसरों के लिए करना तो वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसे मैंने हाई सेकेंडरी तक पढ़ाई करी है अपनी पूरी, तो स्कूल में भी मैं जैसे दूसरों के लिए काम करती थी, किसी गरीब का जैसे जो था वो दुख देखा नहीं जाता था मुझसे तो उनके लिए हेल्प करती थी, कभी किसी का कुछ कर देती थी। मतलब बचपन से ही मुझे मतलब कुछ करने की लगन थी जी। तो उस टाइम पर इतनी गरीबी होती थी कि इंसान अपने बलबूते पर तो कुछ नहीं कर सकता था, बहुत मुश्किल होता था उस टाइम पर ना। तो फिर सोचा क्या करें, तो फिर मैंने सोचा जैसे मैंने थोड़ा सा जैसे उस टाइम पर एम्ब्रॉयडरी की तरफ मेरा ये ध्यान आया है इसके लिए, तो चंबा रुमाल का मैंने थोड़ा करना, वैसे सिलाई कढ़ाई दूसरी मैंने बहुत ज़्यादा करी है पर फिर सबसे ज़्यादा मैंने जो चूज किया तो वो चंबा रुमाल का चूज किया। तो मैंने इसकी तरफ जो चंबा रुमाल की तरफ किया तो उस टाइम पर इतना नहीं होता था, चंबा रुमाल को कोई इतना नहीं पूछता था, तो मैंने शुरू से ही इसका थोड़ा थोड़ा करके एग्जाम शुरू किया, जैसे म्यूजियम में जाना, जैसे वहाँ म्यूजियम क्यूरेटर जी होते थे तो उनसे बातचीत करना कि कौन सा रुमाल कैसा है निकला हुआ, उसके ऊपर सारी चर्चा करना, उसको देखना। तो काफी कुछ ऐसा था जो कि मैंने धीरे धीरे करना शुरू किया। तो उसमें मैंने जो पुराना था मतलब रुमाल उसको तो मैंने देखा और समझा भी उसको, तो फिर मैंने एक तरफ में, पर पुराने रुमाल के साथ मैंने जो मतलब उसमें नई चेंजिंग जो लाई तो उसकी जैसे क्लियरेंस, हाथ पांव बहुत सुंदर हों, उनकी गाइडेंस, उनकी मतलब थोड़ी सी हम बोलते हैं ना जैसे उनका थोड़ा सा जैसे मूवमेंट जो है वो अच्छी आनी चाहिए, तो उसकी तरफ मैंने ध्यान दिया, फीचर्स की तरफ, उसकी तरफ, कलर स्कीम की तरफ, और थोड़ा अलग हटके मतलब जो रुमाल थे वो तो रखे ही रखे पर थोड़ा सा अलग भी, जैसे दुपट्टों के ऊपर निकालना, साड़ी के ऊपर निकालना, शॉल के ऊपर, ये सब मैंने ट्राई किया। सिल्क के ऊपर जो काम करना था वो मैंने बड़े पहले शुरू कर दिया था, ये जितना भी ये सारा सिल्क पे ऊपर काम हो रहा है या जितना कुछ ये मतलब काम हमारा चल रहा है तो वो सारा ये मैंने ही शुरू किया था। ऐसा है कि वैसे तो मैं अवार्ड बहुत सारे ये बचपन से लेके हाई सेकेंडरी तक लेती रही हूँ हर चीज में, जैसे गर्ल गाइड में, ये एनसीसी की सार्जेंट रही हूँ या दूसरा खेलों में काफी ज्यादा, और ये चंबा रुमाल की प्रतियोगिता हुई थी तो मैं चंबा रुमाल के लिए फर्स्ट आई थी इधर ये चंबा में, तो इस तरह के तो मैंने काफी उसमें लिए हैं। पर दो ये 1993 की बात है, 93 की बात है, उस वक्त मुझे मैंने एक अपना पीस बना के भेजा था उसके लिए प्रेसिडेंट अवार्ड के लिए, तो मुझे 93 में पहली बार ये इसका इसके ऊपर अवार्ड मिला था। 93 का मिला मुझे 95 में, मतलब 93 की मेरी नेशनल अवार्ड की वो थी जी। देखिए सबसे पहले तो ऐसा है कि जो खुशी पहली बार मुझे हुई नेशनल अवार्ड लेके उस टाइम पर जो मैंने काम किया था उसके ऊपर, तो उससे ज्यादा मुझे ये पद्मश्री की हुई, पद्मश्री अवार्ड लेते वक्त हुई थी, क्योंकि
93 के बाद मुझे मिला था एक बार, मैं उनके पास गई, ये उस वक्त शंकर दयाल शर्मा जी ने मुझे 93 का दिया था नेशनल अवार्ड, फिर प्रणब मुखर्जी जी ने मुझे दिया ये शिल्प गुरु का अवार्ड, फिर उसके बाद नारी शक्ति का दिया ये पंडित राम जी, गोविंद जी जो है थे प्रेसिडेंट हमारे जो हैं उन्होंने दिया मुझे, तो उसके बाद फिर ये नारी शक्ति का दिया, उसके बाद फिर ये पद्मश्री का भी मैंने उन्हीं से लिया, ये अभी 2021 का जो था मेरा वो उसमें से लिया मैंने पद्मश्री का जी। देखिए ऐसा है कि बचपन से लेके आज तक वो टाइम कुछ और था, उस टाइम पर थोड़ी दया धर्म भी था थोड़ा, मतलब लोग अप्रिशिएट भी करते थे और मतलब प्रोत्साहन भी देते थे, तो जो संघर्ष उस टाइम मैंने किया, ऐसा होता था कि इतनी पैसा नहीं होता था, एक टाइम का खाना ही मिलता था, उसके बावजूद भी हम लोग काम करते थे, ये जो छोटा मोटा काम करके उस टाइम पर जो स्ट्रगल किया हम लोगों ने, तो उस टाइम पर जैसे देखो VCR ही थे इधर म्यूजियम में, क्राफ्ट म्यूजियम में तो क्यूरेटर थे वो, तो उन्होंने काफी हेल्प करी, जैसे इसमें ये जो चित्र कला में जो दिखाया उन्होंने, या चंबा रुमाल के बारे में जो वो करते थे उन्होंने, उस टाइम का जो मेरा वो लेवल था उस टाइम पर उन्होंने काफी मेरे साथ वो किया, कोऑपरेट किया उन्होंने। उसके बाद फिर जैसे मुझे ये नेशनल 93 में मुझे मिला, तो मैं क्राफ्ट म्यूजियम गई थी, जितेंद्र जैन जी थे क्यूरेटर उधर म्यूजियम में, क्राफ्ट म्यूजियम, तो उन्होंने मुझे चंबा रुमाल की बारीकियों के बारे में काफी कुछ बताया, मुझे ले जाके म्यूजियम के अंदर उन्होंने जो पुराने रुमाल थे पड़े हुए उनके ऊपर सारा उन्होंने मुझे वहां से प्रोत्साहन किया कि ललता ऐसा करो आप कि ये सिल्क के ऊपर ट्राई करो, टसर सिल्क के ऊपर कैसा होता है आपका, तो मैंने कहा ठीक है सर ट्राई करके देखते हैं हम लोग। तो उस वक्त मैंने उनसे जो मुझे मिला सुझाव मिला, तो वो मैंने सिल्क के ऊपर ट्राई किया और उनको दिखाया, तो उसका बहुत ज्यादा अच्छा इफेक्ट आया, तो फिर मैंने सिल्क के ऊपर ज्यादा काम ना जो अलग सा काम था वो मैंने सिल्क के ऊपर करना शुरू किया। उसके बाद जैसे प्रभात कुमार जी पार्लियामेंट सेक्रेटरी थे हमारे, डीसी थे, अब तो सेक्रेटरी रिटायर हुए थे पर उस टाइम पर डीसी रहे थे हमारे, तो उन्होंने भी काफी हेल्प कराई, मतलब जितने ये अच्छे हाई उसमें डीसी सेक्रेटरी थे या कुछ थे उन्होंने काफी ज्यादा मेरे साथ जो था ना वो उनका जो मेरा जो उनके साथ सर्कल था, तो उसमें मुझे बहुत सारी चीजें सीखने को मिली, चंबा रुमाल में भी और दूसरे क्राफ्ट में भी मुझे बहुत सारी चीजों का मुझे जो था ना अंदर से वो उन्होंने मुझे दिखाया और समझाया, और मैं उसी को अपने दिमाग में रख के आगे सीधे चलती गई, और जो कुछ भी मैंने आगे किया इतना संघर्ष, जैसे धीरे धीरे जैसे यह है कि मैंने देखो शुरू से मैंने आपको बताया ना कि जो बच्चे काफी गरीब होते थे कुछ करते थे तो उनको काफी हेल्प करती थी मैं, जैसे किसी जो बच्चे मेरे पास आते थे सीखने, मैं घर घर से बच्चों को लाती थी, लेडीज को लाती थी, स्टूडेंट को लाती थी ताकि वो लोग कुछ करें, तो उस टाइम पर देखो 20 रुपए बहुत होते थे, तो मैं जैसे 10-15-20 बच्चों को इकट्ठा किया या लेडीज या लड़कियों को इकट्ठा किया, तो उनको चंबा रुमाल की फ्री में मतलब कोई पैसा चार्ज नहीं मैं करती थी, सुई धागा और कपड़ा अपना देती थी, तो उनको मैं वो सिखाती थी। तो इससे क्या हुआ कि जो एक चंबा रुमाल जो बिल्कुल जैसे इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं था, मतलब एक चंबा में भी इतनी पहचान नहीं थी चंबा रुमाल की, जब मैंने शुरू किया था चंबा में भी इतनी पहचान कोई जानता नहीं था इतना, तो वो जो मैं घर घर से बच्चों को उठा के लाती थी और उनको क्या करती थी, जैसे डिप्टी कमिश्नर के पास गए तो उनको स्कॉलरशिप 15-20 रुपए महीने की मिलती थी, तो उस टाइम पर वो भी बड़ी होती थी तो उस तरह से हेल्प करती थी। फिर जो बच्चे मतलब 10th पास हैं उनको प्लस वन करना, उस वक्त तो प्लस मतलब हाई सेकेंडरी होता था, प्लस वन प्लस टू नहीं होता था, तो हाई सेकेंडरी का उसको बोलते भी तो हाई सेकेंडरी कर ले, उसके लिए पेपर में पैसे मैं देती थी एग्जाम के लिए, तो जो 8th बच्चा पढ़ा हुआ उसको देती थी कि भी तू चल 9th और 10th का तू दे दे तू 10th। तो इस तरह से जो बचपन से लेकर अब तक जो इनका मैंने बच्चों के लिए किया है वो मैंने आज भी कर रही हूँ, आज भी मेरे पास देखिए काफी सारे बच्चे आ रहे हैं और फ्री में सीख रहे हैं, 25-30 बच्चे लेडीज हैं मेरे पास, लड़की हैं मेरे पास जो आज भी आ रही हैं और सीख रही हैं और अच्छा काम कर रही हैं। ये जो मैंने धीरे धीरे करके ये इसकी जो हाइट चढ़ी है ना ये बहुत इसमें सक्सेसफुल रही हूँ।
हाँ देखिए, स्ट्रगल के बारे में ऐसा है कि अगर इंसान में वो काम करने की धुन हो, मतलब धुन हो, तो आदमी पीछे मुड़ के नहीं देखता है। मेरे साथ भी वही हुआ है। मुझे जैसे जैसे लोगों से प्रोत्साहन मिलता गया, या मैं जिन लोगों से भी जुड़ी, जिन लोगों से जुड़ के मैं आगे बढ़ी, चाहे वो आर्टिस्ट था, चाहे वो ऐसे कोई बुजुर्ग था, उसको कुछ पता था तो मैं उससे भी कुछ पूछती थी। मतलब अलग अलग टाइप के लोगों से मैं मिलती थी और अलग अलग टाइप की सारी जानकारी उन लोगों से लेती थी। वो जो सारी इकट्ठी हुई मेरे अंदर, उससे जो मैंने आगे की सीढ़ियां चढ़ना शुरू की, तो मेरे लिए तो यही सक्सेसफुल की बात रही है सबसे ज्यादा। क्योंकि मैंने उस चीज को, जो ये चंबा रुमाल जो है, मैं अपने उसको जहां तक मैं ले जाना चाह रही थी वहां तक मैंने इसको लिया है। इसको मैंने रिवाइव भी किया, देखिए रिवाइव भी किया, तो आज जो चंबा रुमाल यहां तक पहुंचा है वो मेरी 50 सालों की मेहनत का फल है। नहीं ऐसा है, देखिए रेगुलेशन तो चलो जो मेहनत करता है उसको मिलनी चाहिए, ऐसी बात है। बच्चे काफी मेहनत कर रहे हैं और उनको मिलना भी चाहिए इस चीज के लिए सबको, और मिल भी रहा है। देखिए मिल भी रहा है, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है। गवर्नमेंट ने बहुत कुछ किया है इसके लिए और इसका फायदा मिला भी है। ऐसी बात नहीं है कि नहीं मिला है, बहुत फायदा बच्चों ने उठाया और उनको मिला भी है। तो मैं अपने इसमें आपको एक बात बताती हूँ, मेरे साथ एक देव बड़ोत्रा जी थे, तो उनके साथ जो मेरा तालमेल रहा है, उनके बिना तो शायद मैं यहाँ तक नहीं पहुंच पाती, सीधी सी बात है। वो जैसे हम लोग जो काम करते थे, तो वो अलग से, जो चंबा रुमाल मैंने आपको बोला ना, एक तो रखा ही था जो पुराना था, जो अलग से हटके किया, तो हम, मैं उनके साथ बैठ के कोई भी डिस्कस, कोई भी नई चीज करनी होती थी तो हम उसको अलग के बैठ के पहले डिस्कस करते थे, फिर उसको बना के फिर तैयार करते थे। तो जैसे मैंने पैनल सेट बनाए हैं, मैंने आपको दिखाया कि पैनल सेट बनाए हैं अलग अलग से, कृष्ण जन्म की कहानी है, एक हमारे चंबा की पूरी जो मणिमेश यात्रा है, मिंजर फेयर है, मसूई का जो हमारा चंबा का जो कैसे नाम पड़ा वो वाला, मतलब सीन है दिया हुआ। तो इस टाइप की मैंने काफी कुछ अच्छी चीजें जो थी ना उनके साथ बैठ के वो मैंने तैयार की। तो उनका मेरे जीवन में बहुत सारा योगदान रहा है। और वो इस जो थी मनीचर, वो फाइन आर्ट जेजे स्कूल ऑफ फाइन आर्ट्स के वो टॉप हो रहे हैं, ये बॉम्बे के सीखा है उन्होंने, उसमें ये 5 साल की जो ट्रेनिंग थी वो करी हुई थी उन्होंने। तो उनके साथ जो मैंने ये सब कुछ किया, बनाया या मैनेजर हमने अलग उससे, तो उस चीज में हम लोग काफी सक्सेसफुल रहे हैं। और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं कि मुझे वो मिले और मैं इतने काम तक पहुंची हूं। पर मुझे इस चीज का भी बहुत अफसोस है कि वो, देखो जब मुझे ये पद्मश्री मिला तो वो नहीं थे, अभी साल एक साल है। तो मुझे इस चीज का फील, अगर वो होते तो शायद बहुत खुश होते कि हमने इतना काम किया चंबा रुमाल के ऊपर। बहुत सारा अलग हटके काम किया हम लोगों ने, मिनिएचर पेंटिंग्स का अलग से किया, बनाया, जो कि एक रिकॉर्ड है कि कोई नहीं बनाता। मैंने और उन्होंने वो थीम्स रखे और वो सारे हम लोगों ने बनाए और उसमें हम लोग सक्सेसफुल रहे। देखो जो एक थी जो लेडीज है उनको मिला है अभी, उनको दो को मिला है अभी नेशनल अवार्ड मिला है। तो ठीक है, वो अच्छा काम करती हैं लड़की, वो अच्छा काम करती हैं, काम अच्छा करती है, उनको अभी मिला है, अभी मिला है इनको। मेरी बहू को भी मिला है, देखिए मेरी बहू को भी मिला है अभी, वो भी अभी कल लेने जाएगी उधर, 28 को इनका है। दो लड़कियों को मिला है, एक मेरी बहू को मिला है, एक अनीता है उसको मिला है, एक और है दिनेश कुमारी उसको मिला है। अच्छी लड़की है, वो काम भी अच्छा कर रही है, काम अच्छा कर रही है वो लड़की, तो उनको मिला है इस चीज के ऊपर अवार्ड। देखिए ऐसा है कि मुझे सबसे ज्यादा मिलिट्री में जाने का बहुत शौक था, तो क्योंकि मेरा डील डॉल भी वैसा था, हाइट भी वैसी थी, और मैं इस मामले में ज्यादा वो करती थी, डिजर्व करती, क्योंकि मैं
एट्थ में ही, जब मैं एट्थ में पढ़ती थी तो मैं एनसीसी की सीनियर सर्जेंट बन गई थी उस टाइम पर। तो मैंने जो 3 साल हाई सेकेंडरी, देखे 9th 10th और हाई सेकेंडरी जो मैंने की, वो तीनों सालों तक मैं सीनियर सर्जेंट रही थी। दो दो तीन तीन ट्रुप होते थे, उनके ऊपर सीनियर सर्जेंट मैं बनी थी। तो मुझे जैसे इस चीज के लिए कुछ, मैंने बोला ना वहां भी मैं कुछ ना कुछ ऐसा करती, मतलब कि मुझे यही है कि कुछ ना कुछ ऐसा करो कि लोगों के लिए कुछ ऐसा करो ताकि उनको कुछ अच्छा लगे, शांति मिले, उनकी सहायता कीजिए थोड़ा सा, मतलब लोगों को गाइड कीजिए। जो लोग थोड़े से वैसे हैं, मतलब जैसे मैंने तो आपको बोला ना कि ये जो अनकॉन्शियस जैसे नहीं, मतलब ये जो थोड़े से जिनके थोड़ा सा दिमाग थोड़ा वो, तो मैंने तो उनको भी सिखाया है ताकि वो ये पढ़ाई नहीं कर सकते हैं तो कम से कम ये चीज तो हाथ से बना के उसको थोड़ा सा कर सकते हैं। तो कुछ लोगों को मैंने, ऐसे लोगों को भी सिखाया है जी। तो मेरा यही है कि मैं तो शायद मिलिट्री में जाती या कुछ कहीं कुछ और करती जी। देखिए ऐसा है कि मेरे लिए तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं। तो मैं तो अपने जो मेरे फादर इन लॉ और मदर इन लॉ थे, तो मैं बड़ी छोटी उम्र में मेरी शादी हो गई थी, 16 साल की उम्र में। तो उन्होंने मुझे बहुत प्रोत्साहन किया कि बेटा आप जैसे ये जो मैं कर पाई, इतना सारा सब कुछ जो कर पाई मैं इतना सारा, वो सब उन्हीं की देन है। बेटा आपके मैं बहुत टैलेंट, आप घर में बैठ के ऐसा क्या करते हो, आप बाहर जाइए। बच्चे छोटी उम्र में मेरे बच्चे हो गए थे, 2 बेटा और 1 बेटी थी, तो उन्होंने वो संभाल लेते थे, मेरी मदर इन लॉ और फादर इन लॉ। तो मुझे यही करते थे कि नहीं आप घर से बाहर जाओ, कुछ करो, आप लोगों के लिए कुछ करो। उनका ये रहता था कि लोगों के लिए कुछ करो आप, ताकि लोगों को इस चीज से सुख मिले, आपको भी थोड़ी सी मतलब इस चीज का वो मिले, मतलब थोड़ा सा आपके अंदर भी इस चीज के लिए अच्छा महसूस हो। दूसरों का कुछ करो तो नेचुरली अपने जो सुख मिलता है वो किसी चीज में नहीं मिलता। तो इसके लिए वो चाहते थे, वो खुद भी ऐसे ही थे, वो खुद भी दूसरे लोगों के लिए निशुल्क बहुत सारा काम करते थे। तो वो मुझे भी यही वो करते थे कि उन्हीं की वजह से मैं ये सब कर पाई, क्योंकि वो भी लोगों की जो सेवा करते थे, डॉक्टर थे, तो वो निशुल्क करते थे, वो इतना पैसा नहीं लेते थे, किसी का फीस वगैरह नहीं लेते थे। तो मुझे भी उन्होंने यही आदत डाली कि नहीं बच्चा कुछ करो, लोगों को कुछ जीवन दान दो, कुछ करें लोग, अपने बलबूते पर कुछ खाएं, इतनी गरीबी में कुछ कर सकते हो आप तो करो, आप में हुनर है इतना अच्छा। तो उन्हीं से मैंने वो प्रोत्साहन लिया और वहीं से मैं आगे बढ़ी, फिर उनके इसके पदचिन्हों पर चली उनके। देखिए ऐसा है, ये आपने ठीक बात पूछी मेरे से कि जब ये चंबा रुमाल बहुत मुश्किल है, चंबा रुमाल का जो टांका होता था, जब हम लोग जो सीखते थे तो हम लोगों का था कि स्कूल में हमारा एक पीरियड होता था क्राफ्ट का, तो उसमें सारे स्टिच सिखाए जाते थे हम लोगों को, फैंसी स्टिच, तो इसमें एक चंबा रुमाल का स्टिच भी सिखा देते, पर इतना वो नहीं करते थे। पर जैसे 2 रुखा टांका आ गया तो आ गया, बस एक फूल बना लिया तो हो गया उसका। तो मुझे इसका टांका आता था पहले, तो मैंने बोला ना बचपन में इतना वो रहे हैं, तो हम लोग सिलाई कढ़ाई का काम बहुत, उस वक्त 2 महीने की छुट्टियां पड़ती थी जब मैं 7th और 8th में पढ़ती थी, तो जब 2 महीने की छुट्टियां पड़ती थी तो उसमें हम लोग कढ़ाई का काम करते थे। उसमें थोड़ा सा चंबा रुमाल का भी आ जाता था, पर बीच में जैसे फैंसी स्टिच। पर ये सबसे ज्यादा मैंने सीखा जब मैंने 10th में हुई ना, मैं तब से ज्यादा मैंने ये सीखा काम। तो मेरी एक फ्रेंड थी इधर, ये मेरी शादी हो गई थी 10th में, तो ये मेरी फ्रेंड थी करे इधर, वो करती थी जैसे हमारी एक इधर लेडीज थी जिसको मिला था, ये महेश्वरी देवी जी, तो उनको मिला था 65 में ये प्रेसिडेंट अवार्ड,
चंबर माल के लिए, तो उन्होंने राधा कृष्ण पहले प्रेसिडेंट थे उस वक्त, तो उनको उन्होंने एक महाभारत जैसा गिफ्ट करना था, तो वो मेरी फ्रेंड जो थी वो उसको इनके साथ ही में था मेरे उधर, तो वो मेरी इधर आते थे तो वो पूछते थे मेरी मदर इन लॉ के, डॉक्टर जी सारा दिन तुम्हारी बहू क्या कर दी बैठी करी फ्री, तो चलो उसको बोलो कि वो ये थोड़ा सा काम कर दे। तो फिर मुझे उधर जाना पड़ता था, इस पास वाले घर में जो मेरी फ्रेंड थी उसने लगाया भाई उसके साथ काम कर दे, तो वो होता था ना कि उसने तलवारें वगैरह फेस वगैरह हाथ वगैरह, तो थोड़ा थोड़ा उसमें हम लोग बनाना था, उनको भेजना था प्रेसिडेंट को वो पीस, तो उसमें बनाते थे मैं और वो उसमें बनाते थे, तो उसमें काफी वो किया हम लोगों ने, वो जो काम था उसका वो किया। तो फिर ये था कि मुझे लगा कि जब मेरी शादी जल्दी होगी तो मेरे घर में भी मेरे हस्बैंड जो भी वो भी जे स्कूल ऑफ फाइन आर्ट्स के टॉप पर रहे हैं, तो वो था कि आर्टिस्ट थे, तो इनके मामा जी हैं वो भी सारे आर्टिस्ट थे, देव भाई जी भी आर्टिस्ट थे, तो मैं जब वो करती थी थोड़ा सा तो वो सारे इकट्ठे हो जाते थे कि नहीं हमने ये ड्राइंग बना दी है तेरे को ना, तो इसको करके बताओ इसको कर, तो मैं उसको बड़ी अच्छी तरह से बना के देती थी उन लोगों को, तो उनको लगता था कि इसका हाथ सचमुच बहुत अच्छा है और ये करती है काम। तो मुझे इसी से मतलब थोड़ा सा ना वो जो था ना आगे चलने का कि नहीं मुझे उसका ये जो मुझे सबसे ज्यादा जो इसके चंबा रुमाल के जो लगते थे थीम बहुत अच्छे लगते थे, फिर मेरा मन चारों तरफ से हट गया, मैं कोई काम नहीं, मैंने जैसे है ना मैं फिल्म देखने की शौकीन नहीं हूं, मैं से दूसरी जैसे टीवी वगैरह देखना सिर्फ मैं उसकी शौकीन नहीं हूं, तो मेरा सारा ध्यान जो होता था ना वो चंबा रुमाल के ऊपर ही जाता था, चंबा रुमाल के ऊपर भी उस रुमाल के ऊपर जो कि थीम वाले होते थे, जैसे रुक्मणी हरण का सीन है, मैरिज सीन है, अलग सा कोई सीन है, तो मैं उनको मुझे बोलो तो मैं बिना खाए पिए भी ना घंटों बैठी रह के उसके ऊपर मैं काम करना शुरू, फिर मुझे इतनी होश नहीं रहती थी कि मुझे कुछ करना है और कि नहीं करना है, मतलब इतना मतलब बीच में इतना इन्वॉल्व हो जाती थी मैं उसको, और अब भी होती हूँ, अब भी मुझे इससे ज्यादा अच्छा कुछ नहीं लगता है, मतलब मेरे लिए ये सबसे ज्यादा अच्छा काम है, वर्क है, और जो कि मैं ये कर रही हूँ। तो आपको आपकी लाइफ में कभी ऐसा नहीं लगा कि नहीं, मुझे नहीं लगा कि मैं इसको, मुझे देखो ना अब मैं इस उम्र पर भी, मैं आपको ये बात बता दूं ना, इस उम्र पर भी लोग काम छोड़ देते हैं, मैक्सिमम नहीं होता है, और मुझे इतना इंटरेस्ट है कि इस मैं सोचती हूँ कि अभी भी मैं कुछ ऐसा कर जाऊं, ऐसा जो मैंने काम किया है जो मैंने बनाया है वो तो एक रिकॉर्ड रहेगा, ये है ही है रिकॉर्ड, पर अब भी मैं सोच रही हूँ कि कुछ ऐसा करूंगी मैं जो कि रिकॉर्ड में रहे मेरा काम, रहे ऐसा कुछ कर जाऊं मरने से पहले, ऐसा कुछ कर जाऊं ताकि लोगों को इसमें दिखे कि भाई नहीं ऐसी जो एक मतलब पैदा हुआ है कोई काम करने वाला, या ललिता वकील जी ने जो काम किया है वो सबसे सुपर काम, अब भी मैं इसी उसमें लगी हुई हूं। मैं तो आपको वही बोलूंगी ना कि मेरे फादर इन लॉ और मदर इन लॉ ने मुझे काफी ज्यादा वो किया है, मतलब एडवाइस किया, उन्होंने वही कि बेटा आपके हाथ में इतना अच्छा हुनर है, जब मेरी शादी होके आई तो मैं ये काम करती रहती थी, और यहाँ जो मुझे माहौल मिला ना वो मैंने आपको बताया कि आर्टिस्टों का जो माहौल मिला पति के द्वारा या देवर के द्वारा, तो उसमें मुझे ज्यादा वो लगा, अच्छा लगा, ज्यादा लगा मुझे, तो वो मैं इसी में फिर ढल गई पूरी सारी, इसी में सारा मैंने बोलो अपने आप को इसी में डाल लिया। देखिए ऐसा है कि चंबा रुमाल 16वीं और 17वीं सदी में शुरू हुआ था, उस वक्त ना जैसे हमारा कैलकटा में, आपको इसका चंबा रुमाल के मतलब कैसे नाम पड़ा उसके बारे में बताती हूँ पहले, तो यही है कि 16वीं और 17वीं सदी के राजा उम्मेद सिंह के टाइम में था शायद, उस टाइम पर ये जो था जब दिल्ली दरबार जो हुआ ऐसा मतलब बट खुला बट मतलब वहां से जो आर्टिस्ट लोग थे वो अलग अलग उसमें आए, जैसे नूरपुर चंबा बसोली में लोग आए, तो वहां से जो ये कला आई तो वो जो मिनिएचर बनाते थे तो औरतों ने सोचा कि हम लोग भी अपने लिए कुछ करें, तो वो उनका जो चित्र जो बनाते थे तो उन लोगों ने अपने धागों से उसके ऊपर बनाना शुरू किया, तो उनको अच्छा लगने लगा और तभी से ये जो कला है मतलब चंबा रुमाल की जो है वहीं से शुरू ये हुई थी।
तो फिर वो मिनिएचर बनवा के कपड़े के ऊपर चित्रकला बना के, तो फिर औरतें बैठ जाती थी अपना काम करने के लिए जब भी टाइम मिलता था। पहले तो औरतें बनाती थी साज सज्जा के लिए, जैसे घर में जैसे पैनल है, मेजपोश है, या कोई दूसरी चीज है, बेडशीटें हैं या दूसरी, तो उस टाइप का चीजें बनाती थी पहले अपने घर की साज सज्जा के लिए। फिर धीरे धीरे जब आगे इसने थोड़ा सा आगे बढ़ी ये चीज, तो उसमें फिर वो रुमालों के ऊपर आ गया इसका वो जो वो चलन था मिनिएचर, रुमालों के कपड़े के ऊपर बनाते थे, फिर उसको बना के वो उसमें टांग देते थे। तो हम इसको जैसे देखो पिछवाई भी बोलते हैं, क्योंकि ये जो चंबर माला वो मंदिरों के पीछे भगवान के पीछे भी लगाई जाती थी, क्योंकि दूर से दिखती थी, पीछे कलरफुल होती थी, तो इसको हम मंदिरों में भी लगाते थे इसको। तो तब मैं आपको एक बात बताती हूँ इसकी, कि जब हमारी जो कलकत्ता राजधानी जो शिफ्ट हुई थी हमारी उधर दिल्ली में दरबार में, तो वहाँ सभी राजा जो थे अपनी अपनी भेंटे लेके जा रहे थे उधर। तो उस वक्त चंबा के जो राजा थे, भूरी सिंह जो थे चंबा के राजा, तो उन्होंने भी ये, इसमें आपको मैं एक जिक्र करती हूँ कि महेश्वरी देवी जी थी जिनको 65 में चंबा रुमाल का अवार्ड मिला, प्रेसिडेंट अवार्ड मिला था 65 में। तो उन्होंने वो रुमाल उस वक्त मेरे ख्याल 10-11 साल की उम्र की रही होंगी, तो इधर हमारे गुरुद्वारा मंदिर में पास ही में है, वहां पर वो बैठ के वो जो उन्होंने राजा भूरी सिंह ने जो उनसे रुमाल निकलवाए, तो वो जो वहां भेंट लेके जो गए दिल्ली में, तो वो जो भेंट के ऊपर जो थालों के ऊपर जो रुमाल रखे, तो वो चंबा रुमाल रख के लेके गए थे। जब ये वहां उन्होंने भेंट स्वरूप दिए, तो वहां राजा ने पूछा कि भाई ये उनके साथ जो भी आए थे उनके महा ये जॉर्ज पंचम जी आए थे उस वक्त, और महारानी मेरी जो थी वो आई थी उस वक्त, और उनके साथ बहुत सारे जो ब्रिटिश अधिकारी थे वो उनके जो मेहमान थे वो आए हुए थे। तो उन्होंने तो जब दरबार में दिल्ली में ये चीज देखी कि भाई इतने थाल के ऊपर इतनी सुंदर कलर चीज क्या है जो रुमाल, तो उन्होंने बोला भाई ये भेंट चंबा से आई है। तो उन्होंने जब ये उठा के देखे चंबा रुमाल की दोनों साइड, तो वहीं से इसका नाम जो था ना वो भाई ये तो चंबा रुमाल है, चंबा से आए हैं तो चंबा रुमाल है, तो ऐसे इसका नाम वहां से ये चंबा रुमाल के नाम से ये मशहूर हुआ जी। हाँ जी बिल्कुल, ऐसा है कि पहले सबसे पहले हमको कपड़ा लेना पड़ता है कॉटन का ना, कॉटन का कपड़ा लिया, उसके ऊपर पूरी मिनिएचर बनानी पड़ती है। आपको जो सोच के रखा है आपने, जैसे आपको अगर जैसे देखो रासमंडल बनाना है, या कोई बड़ा रुमाल बनाना है, या छोटा ही गद्दी गद्दन का बनाना है, या राधा कृष्ण का बनाना है पीस, तो हम उसको पहले सबसे पहले कपड़े के ऊपर वो मिनिएचर बनाएंगे। मिनिएचर वाला इसमें दो लोगों का काम होता है, एक मिनिएचर बनाता है और दूसरा उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले वो कपड़े के ऊपर मिनिएचर बनाएगा, फिर वो मिनिएचर बना के जब हमारे पास आएगा तो हम उसके ऊपर कलर सेट करेंगे। कलर सेट करेंगे फिर हम उसको एक धागे से दो तार से निकालना शुरू करते हैं। यही इसका प्रोसेस है, और ये इसको हम बोलते हैं कि डबल साटन स्टिच, दो रुखा एक तरफ से करते हैं। इसको करने का एक तरीका होता है और ये दोनों तरफ से एक जैसा आ जाता है जी। देखिये ऐसा है, जब पहले पुराने करते थे ना, पुराना जो होता था वो कच्चा रेशम होता था, प्योर रेशम होता था जो खुद हाथ से काटते थे, और जो कपड़ा होता था वो हैंडमेड होता था खदर। आज भी आपको म्यूजियम में वो रुमाल मिलेंगे जो पुराने हैंडमेड जो है, उनका काम थोड़ा मोटा होता था, मोटा होता था ना, मतलब रेशम थोड़ा सा तो वो मोटा होता था। तो आजकल जो है तो आर्ट सिल्क आ गई है, पुराना तो वो हैंडमेड तो कोई काटता नहीं है, तो मशीन वर्क है, आर्ट सिल्क आ गई है। तो हम लोग आजकल, पहले कलर कच्चे डाई किए जाते थे, मतलब खुद जैसे ग्रीन रंग बनाना है तो पत्तियां घिस के बना लिया, उसको डाई कर लिया जो रेशम होता था। पर आजकल ये सब नहीं है, तो आजकल हम जो डाई किया होता है कलर उसमें चूज के, आजकल तो हजारों कलर आ जाते हैं। पहले तो बड़े लिमिटेड जैसे कलर होते थे, 5-10 या 15 कलर लिमिटेड जैसे जो खुद डाई करते थे वही होते थे, उन्हीं से बनता था। पर आजकल तो बड़े सारे कलर है, शेडेड है, और इसमें सुई जो है वो बड़ी बारीक होती है, वो सुई जो है वो जैसे
हम 9 या 11 इंच की ना सॉरी 9 नंबर की या 11 नंबर की सुई इसमें इस्तेमाल करते हैं हम लोग। बारीक सुई होती है स्पीकर। देखिए ऐसा है कि कुछ एक कलर तो बड़े फिक्स जैसे हैं इसके। देखिए जैसे हम लोग फेस बनाएंगे तो उनके कलर फिक्स होते हैं फेस, जैसे लाइट कलर के लेडीज के या जेंट्स के। जैसे कृष्णा का कलर है तो कृष्णा का कलर ब्लू ही आता है, तो वो एक फिक्स जैसा कलर है। पर उसमें ऐसा है कि लाइट डार्क और डार्क वो आप अपनी पसंद से कलर सेट कर सकते हो उसमें, क्योंकि वो जो ब्लू कलर की जो अलग जैसी वो है ना, मतलब कृष्णा के बनाने की, जो कृष्णा का रंग अलग है विष्णु का अलग है, तो उसमें हम लोग अलग शेड डाल देते हैं कि ये विष्णु का रंग है ये कलर इसका रंग है। तो कुछ पर्टिकुलर कलर होते हैं जो कि पर्टिकुलर उसमें लगते हैं हमारे, तो बाकी तो हम जैसे उसके साथ मैच करते बैलेंस करते हुए ना जो भी कलर लगाएंगे हम, जैसे फूल पत्ती घघरे में जो भी रंग लगाएंगे, तो अगर घघरा इसका ग्रीन रंग का है तो हम ये करेंगे कि चलो गोल्डन रंग का इसका दुपट्टा दिया जाए। मतलब जो पुराने कलर होते थे हमारे ना, अगर जो डाई किए कलर होते थे ना, तो उसमें सब हम लोग डालते हैं। तो वो सब जैसे नेवी ब्लू रंग है तो हम उसमें करेंगे कि देखिए इसमें नेवी ब्लू में ना पिंक कलर का दुपट्टा बहुत अच्छा लगेगा। तो हम इस तरह से थोड़ा बैलेंस करके इसको बनाते हैं जी। जो ऐसा है कि देखिए चंबा रुमाल का तो वही पुराना था ना कि टिपिकल, जैसे रासमंडल है रुक्मणी हरण का, दूसरा जो पुराने रुमाल थे उसमें जो जो भरी हुई थी वो वैसी थी रखी। फिर जब मैंने इसको सोचा कि नहीं मुझे कुछ इससे हटके करना है, तो मैंने और बड़ोतरा जी ने, मैंने बोला ना देव भाई जी ने, सोचा कि नहीं हम लोगों को कुछ करना है अलग इसमें। हमें ये जो हमारे डिप्टी कमिश्नर थे देवेंद्र गुप्ता जो थे इधर डीसी, उन्होंने मुझे बोला था बुला के कि ललता ऐसा करो आप में काफी मुझे मालूम है कि हुनर, आप ऐसा करो कुछ ऐसा बनाओ जो कि मैं यहाँ रख पाऊँ, थोड़ा चंबा से रिलेटेड ही बनाओ आप कुछ, ताकि मैं यहाँ अपने ऑफिस में थोड़ा सा बना सकूँ या रख सकूँ। तो मैंने सोचा सर टाइम दीजिए थोड़ा सा, तो फिर मैं वापस आ गई। फिर मैंने देव भाई जी के पास ट्राई किया कि ऐसा क्या बनाएं हम जो कि अलग से लगे और थोड़ा मतलब हटके हो थोड़ा इससे। फिर बड़ा सोचा था, फिर सोचा कि देखो चंबा की तीन चीजें बड़ी मशहूर हैं, एक मिंजर फेयर और एक मनभेस यात्रा और दूसरा जो है सुई का, मतलब जो है हमारा सुई, जैसे चंबा का नाम चंपावती ना, ये चंबा कैसे पड़ा, तो सुई का मेला जो जिसके नाम पर ये चंबा मशहूर है तो उसका मेला। तो फिर हमने वो सारा बनाया। वैसे सुई का देखो ना आप, मैंने राजनोन से लेके तो पूरा ये हमारा अपना देखा हुआ जो हमने देखा उसी में देव भाई जी ने सारा मिनिएचर बनाया और मैंने वो वर्क किया उसका, तो वो बनाया। फिर मिंजर में कैसे पुरानी मिंजर होती थी, कैसे राजा मंदिर से नीचे जुलूस लेके जाता और कैसे रावी में प्रवाहित थी, वो वाले सारे सीन दिए। और चुगान में जो झूले थे वो, और जो मनी महेश यात्रा है वो भरमौर से कैसे चली थी, तो भरमौर और 84 का जो पूरा हमने ऊपर मनी महेश तक जो दिया था वो जो पुरानी 84 है वही दिखाई है और ऊपर मनी महेश का वही दिखाया। तो वे एक अलग सा हटके हो गया ये काम, और ये काम किया और ये बहुत सुंदर इसका फैक्ट है, और बनाया सिल्क के कपड़ों के ऊपर, सिल्क के कपड़े। तो ये थोड़ा देखो अलग हो गया ना, थोड़ा सा डिवाइड अलग हो गया जी। देखिये ऐसा है कि जब मैंने शुरू किया था ना तब चंबा रुमाल इतना नहीं होता था, इतना नहीं था चंबा रुमाल उस टाइम, बहुत कम लोग चंबा के लोग खुद भी नहीं जानते थे कि यहाँ पर चंबा रुमाल बनता है या कुछ है, ऐसा कुछ था, बहुत कम लोग जानते थे। ये जो हमारा ऊपर का मोहल्ला है ना
बस इसी में होता था थोड़ा, बाकी नीचे जो चुगान और दूसरी साइड है इसमें इतना ज्यादा नहीं था, वो काम ही नहीं होता था। पर उसके बाद जैसे जैसे धीरे धीरे शुरू किया, मैं बच्चों को लाने लगी, लड़कियों को या औरतों को लाने लगी अपने घर में, तो धीरे धीरे ये काम, उस वक्त काम कुछ होता नहीं था तो बहुत सारे लोग आ जाते थे, तो मैं जैसे 30-35 कभी काफी 40 भी हो जाते थे बच्चों के बैच निकालती थी, जैसे 25-25, 30-30 का तो बहुत सारे बैच, 6 महीने का, 2 महीने का, 1 साल का, पहले तो 1 साल और 6 महीने के ही चलते थे बैच। तो इस तरह से काफी मतलब जो था ना वो मैं इसको चलाने लगी। उसके बाद ऐसा हुआ कि अच्छा काम होने लगा, थोड़ी सी पहचान भी होने लगी, फिर मैं बाहर भी जाने लगी जैसे एग्जीबिशन उशन में, तो इस बीच थोड़ा सा काफी ज्यादा इसका वो हुआ। पर जैसे ये 80 तक तो ठीक था, जैसे बीच में 80 तक तो काफी अच्छा चला, थोड़ा सा इसको मैंने बीच में रिवाइव भी किया थोड़ा सा। तो उसके बाद क्या हुआ कि कुछ जैसे अब जैसे जब से ये मोबाइल और ये वो आ गया है मोबाइल और इसमें, तो बच्चे ज्यादा ध्यान कंप्यूटर और मोबाइल में ज्यादा शौक रखते हैं, चंबर माल में थोड़ा कम। इसमें तो फिर वही बच्चे आते हैं जो पढ़ नहीं पा रहे हैं, जो कुछ कर नहीं पाते हैं, तो वही लड़कियां या औरतें आती हैं जो कुछ आगे नहीं बढ़ पाती हैं, जिनसे आगे कुछ नहीं होता। तो चलो मैंने तो इसीलिए शुरू किया था कि कम से कम वो बच्चे जो कि नेग्लेक्ट हो रहे हैं, बच्चे जो कुछ कर नहीं पा रहे हैं, पढ़ नहीं पा रहे हैं, घर की दूसरी चीजें के वो नहीं हो रहे हैं उनसे, तो उन बच्चों को सिखाया जाए ताकि वे कला उनके पास भी रहे और काफी लोगों तक जिंदा रहे और वही लोग इस कला को आगे ले जा सकते हैं, ठीक है ना। तो थोड़े बीच में मैंने बोला ना आपको कि बहुत कम इंटरेस्ट अब हो रहा है लोगों में, और इसके बाद तो काफी फैला है, काफी लोग, हजारों लड़कियों को सिखाया है, मेरी सिखाई हुई लड़कियों ने बहुत सारे अवार्ड लिए हैं, और ये जो चला इसका जो प्रचलन अब थोड़ा फिर ठीक हो गया है, पर पहले से बहुत कम, जो पहले था ना इतना ज्यादा जो होता था उससे थोड़ा कम है, बच्चे थोड़े कम इंटरेस्ट ले रहे हैं इसमें। गवर्नमेंट ने तो बहुत कुछ किया इसके लिए, जो गवर्नमेंट ने इसके लिए प्रोत्साहन दिया, जैसे बच्चों को डेली देते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, हम ये नहीं बोल सकते कि गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया, गवर्नमेंट की वजह से भी लोग, चलो चाहे पैसे के लिए आ रहे हैं सीखने के लिए, कम से कम पता तो चल रहा है ना कि ये चंबर माल है, कढ़ाई है, ये करनी है, पुरानी वो है जी। काफी सारी देखियो, पहले तो जब मैं बड़े शुरू में तो नेहरू रोजगार योजना चलाई हुई थी गवर्नमेंट ने, तो तभी तो छोटे उस वक्त तो 15-15, 20-20 रुपए मिलते थे, ज्यादा नहीं मिलते थे वो टाइम के हिसाब से। पर आजकल तो देखिए जैसे मैं समर्थ का चला रही हूँ, तो उसमें गवर्नमेंट ने देखो ये 30 बच्चे रखते हैं हम लोगों को, मैं 2 बैच निकाल चुकी हूँ 30-30 बच्चों के, 60 बच्चों के 2 बैच निकले और आगे 1 बैच और चलाऊंगी मैं। तो इसमें देखिए गवर्नमेंट 300 रुपया दिहाड़ी बच्चों को दे रही है और 9:30 से 4:30 का टाइम रखा है बच्चों ने, तो इसमें हम लोग बच्चों को सिखा रहे हैं और बच्चे जो हैं वो सीख भी रहे हैं, लेडीज सीख रही हैं कुछ खुद, और अच्छा रिस्पांस दे रहे हैं बच्चे, ऐसी बात नहीं है, मैंने देखा अभी बच्चे काफी अच्छा इंटरेस्ट से सीख रहे हैं। वो भी शुरू हुआ था चंबियाल प्रोजेक्ट, चंबियाल प्रोजेक्ट भी शुरू हुआ था चंबियाल प्रोजेक्ट में, हाँ उसमें एक बार हम लोगों ने किया पर मैंने नहीं किया चंबियाल, तो चंबियाल प्रोजेक्ट है कोई दूसरा, जैसे ये इसमें DRD के थ्रू चलते हैं सेंटर, रंगमहल के थ्रू चलते हैं सेंटर, हैंडीक्राफ्ट की तरफ से चलते हैं, तो गवर्नमेंट ने तो काफी प्रयास किया, हर जगह से करते ही हैं, चला ही रहे हैं। देखिए ऐसा है कि मैं बच्चों को यही एडवाइस दूंगी, एक तो जो पढ़ा लिखा बच्चा है मैं आपको सीधी बात बता दूं, वो तो ये काम नहीं करेगा, वो जो बच्चा जॉब की तरफ जाएगा या दूसरा कोई जो पढ़े लिखे बच्चे जो उनकी अपनी अलग लाइन है, हाँ वही बच्चे सबसे ज्यादा सीख रहे हैं या काम कर रहे हैं इसके ऊपर, जो बेचारे हाई सेकेंडरी पास हैं या BA पास हैं या 10th आगे कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, तो उन बच्चों के लिए यही एडवाइस है और वो कर भी रहे हैं कि इस काम को सीखें अच्छी तरह से पूरा सीखें, और बीच में बिल्कुल
डूब के इसको सीखे ताकि ये मिनिएचर जो ये चंबा रुमाल जो है उभर के सामने आए और इस कला को जिंदा रख पाए। हम लोग तो कितने टाइम करेंगे अब ना, अब ये जो मैं इन बच्चों को दे रही हूँ फ्री में, जो शिक्षा दे रही हूँ फ्री में, इसीलिए दे रही हूँ ताकि बच्चे के ऊपर कोई स्ट्रेस ना पड़े, वो बिना किसी झिझक के सीखे और इस कला को आगे ले जाए और जिंदा भी रखे। तो वही बच्चे ये काम करेंगे, वही बच्चे के ऊपर, इन्हीं के ऊपर निर्भर है, तो वही ये आगे ले भी जाएंगे और ये काम भी करते रहेंगे आगे। तो वो सीखे, मैं तो वो बोलती हूँ जो बच्चा मतलब पढ़ा लिखा नहीं है, जॉब नहीं कर पा रहा है कहीं दूसरी ओर, तो वो इस काम को सीखे, तो इसमें अच्छा भविष्य है, अच्छा काम है ये भी, और आगे ले जाकर इसको ले जाएंगे आगे तो उनके लिए भी ये काम अच्छा रहेगा, उनका भी थोड़ा जीवन जो है वो अच्छी तरह से चल पाएगा, ठीक है ना, वो भी अपनी रोजी रोटी कमा लेंगे इसमें। जी एंड मैं सभी को यही बोलना चाहूंगी, मेरी सब को नमस्ते, और बस यही है कि बच्चे अच्छी तरह से इस काम को सीखें और आगे ले जाएं इसको, तो हम इससे बड़ी कोई बात नहीं, ताकि ये कला जो है वो जिंदा रह सके, जिंदा रहनी भी चाहिए, इतनी सुंदर कला है चंबा एम्ब्रॉयडरी और ये जिंदा रहनी भी चाहिए, खत्म नहीं होनी चाहिए। जी नमस्कार। So that was it for today's video. If you like the video, please don't forget to press the like button and share this video, and please don't forget to press the subscribe button if you want to watch more such videos on Chamba. Goodbye and thank you.